हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हंगामा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार एसएससी के बारे में। कुछ इम्पोर्टेंट बात करेंगे। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, बिहार एसएससी का जो 2014 में वैकेंसी निकाला गया था, उसको अभी तक पूर्ण रूप से क्लियर नहीं किया गया है। ठीक है ना। देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग रविवार को अचानक ट्विटर पर ट्रेंड करने लगा। ठीक है ना। बिहार एसएससी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का परिणाम अब तक जारी नहीं करने पर अभ्यर्थियों ने माइक्रो ब्लॉगिंग साइट पर रविवार को अभियान छेड़ दिया। अभ्यर्थियों ने बिहार एसएससी प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा के परिणाम को जल्द क्लियर करने की मांग रखी। आयोग की ओर से राज्य के 1 दर्जन से अधिक विभागों में 12,140 पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया की जा रही है। वर्ष 2014 की वैकेंसी को अब तक पूर्ण रूप से क्लियर नहीं होने पर अभ्यर्थियों में रोष है। इसको लेकर अभ्यर्थियों ने सुबह से ही ट्विटर पर बिहार एसएससी क्लियर प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा 2014 हैशटैग पर मांग रखनी शुरू कर दी। दोपहर 3 बजे तक बिहार से लगभग 1.20 लाख लोगों ने इस ट्रेंड पर ट्वीट किया। यूजर चंदन सिन्हा ने लिखा कि चुनाव समय पर होता है तो ज्वाइनिंग में देर क्यों। देखिए, बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से वर्ष 2014 में निकाली गई वैकेंसी में सबसे अधिक पंचायत सचिव व राजस्व कर्मचारी के पद हैं। इसको क्लियर होते ही राज्य में काफ़ी हद तक पंचायत सचिव व राजस्व कर्मचारी की कमी को दूर किया जा सकेगा। इसके अतिरिक्त पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग, बिहार पुलिस सहित अन्य विभागों में भी नियुक्ति की जा रही है। आयोग की ओर से हाई कोर्ट के निर्देश के बाद 2020 में मुख्य परीक्षा आयोजित कराई गई। अब इन अभ्यर्थियों के टाइपिंग टेस्ट तथा फिजिकल टेस्ट के लिए इंतजार कराया जा रहा है। वर्ष 2014 के इस वैकेंसी में प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में तत्कालीन अध्यक्ष सुधीर कुमार एवं सचिव परमेश्वर राम को जेल हो चुकी है। सचिव अभी भी जेल में है, जबकि अध्यक्ष सेवा में लौट चुके हैं। बताया जाता है कि वर्ष 2016 में प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा की प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई थी। इस परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक होने के बाद सरकार ने इसे रद्द कर दिया। इसके बाद दोबारा वर्ष 2018 में प्रारंभिक परीक्षा आयोजित की गई। देखिए, आज का जो खबर था यहीं तक था। आगे जो भी मुझे जानकारी मिलती है बिहार एसएससी के बारे में, तो आप लोगों को इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले दिया जाएगा।